हाँ तो भाई लोग, यह बड़ौद तहसील की गौशाला है, ग्राम पंचायत सिंगलिया की है। ये देख लो आप पूरी लोकेशन। ये हमारा एक जवान उधर बैठा हुआ है। ये देखो, इसमें क्या थोड़ी मिस्टेक आ गई थी यहाँ पे यार, तो ये कि आप खोल के डबल से हमें सही करनी पड़ेगी क्या। ये देखो, ये हमारा भाईजान उस्ताद शोएब भाई, ठीक है। और ये देखो, इधर का हमने बिल्कुल सेफ की खोल के ऊपर आना पड़ा है, बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है। और ये है पूरा बल्दा, यहाँ से मतलब कोई भी नहीं दिख रहा। 5 जून के अलावा 6 आदमी यहाँ पे नहीं है भाई। और ये हमारा जवान